ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਈਟ ਵੀ ਕਾफ़ी ਹੁੰਦੀ, ਤਿੰਨੇ क्रैकलिंग वाली। ओके, ऊपर जाके पूरा फौरा बनेगा। हाँ जी, ये पऊगा जी थोनू 1550 रुपये का 3 पीस। हाँ जी, 1550। आ पिया जी मरकरी का पिया 2 पीस वाला 4 इंची पै जी। ठीक है, ये पऊगा जी थोनू 750 रुपये का। ओके, 12 शॉट आ गई, गैलेक्सी आ गया, MTV का आ गया, डिजिटल आ गई जी। हाँ जी, इन्हों की अलग अलग प्राइस है जी। इनके क्या प्राइस है भैया? ये पऊगा जी थोनू 120 रुपये का। ठीक है, डिजिटल पऊगा थोनू 150 रुपये। ठीक है, आ पऊगा जी थोनू 200 रुपये। ठीक है भैया। हाँ जी।